सक्सेस बहुत प्यारी चीज़ है बेटा, कभी भी मिल जाए सुकून ही देती है, लेकिन यदि सक्सेस जल्दी आ जाती है तो आप उसका आनंद जो है, उसकी मौज लंबे टाइम तक क्या कर सकते हो, ले सकते हो। अब एक बच्चा जो 21-22 में इस करियर में सेट हो जाता है, कहीं अच्छा ऑफिसर बन जाता है, वो बच्चा 25-30 तक आते आते तो अच्छा घर, अच्छी बीवी, अच्छी गाड़ी, सारे सुख पा लेता है। और एक बच्चा जो 30-35 में जाके कहीं सेलेक्ट हो रहा है, सेट हो रहा है, तो उसने ज़िंदगी के, जवानी के कितने साल यूँ स्ट्रगल में, तड़प में निकाल दिए। तो सिर्फ सक्सेस पे ध्यान नहीं रखना है, इस बात का भी ध्यान रखना है कि सक्सेस जल्दी मिले।